असल नाजरीन मैं जायरा आबेदी, आपकी मेज़बान आज आपकी खिदमत में एक छोटा सा सानवान लाई शुरू करती हूँ बिस्मेरमीम रबली सदरी वैसली अमरी बहल़त मिलसानी यबकहू कौली महमदिन वाल मोहम्मद कमलताब्राहिम वल इब्राहिमा इन नमीदुमजीद अल्ला बारिका मोहम्मद व अला मोहम्मद कमा बारकता तला इब्राहिमा व अला इब्राहिमा इनका हमीद मजीद जी हाँ है हसद हसद क्यों होता है एक दूसरे का नमतें देख कर चाहे अपने पास कितनी ही नेमतें क्यों ना हो लेकिन अगर हसद का के जरासीम है किसी इंसान में तो वह अगले के उसमें देख के नमतों को देख के ज़रूर हसद में मुबला होगा ये समझिए बाईस चौबीस बरस पहले का तस्करा है ये ऐसा मौसम था कि रात की रोटियां पका के घर में रहने का दिल नहीं चाहता था क्योंकि कंक्रीट में तो ज़्यादा वो हो जाती है ना हीटिंग हो जाती है तो उन दिनों में वहाँ रह रही थी आसिफ नगर के घर में तो हम तमाम जो करीबी करीबी सहेलियाँ थीं उस वक्त की हम सब फिर रोटियाँ पका के अपने अपने मियाओं के इंतज़ार में बच्चों के घर से निकल आते थे बच्चों के शोहर के आने में थोड़ा टाइम होता था रोटियाँ गर्म बना के और दस्तखान में रख के और हॉटपाट में रख देते थे ताकि गर्म रहे ऐसे में एक दिन जब हम लोग बैठे हुए थे और बातें हो रही थी जड़ावल की यानी सर्दियों के कपड़े कपड़े नहीं बिस्तर जड़ावल उसको कहते हैं उर्दू ज़बान में तो हाँ बात निकल आई कि तुमने अपने जड़ावल कहाँ रखे मैंने बताया मैंने कहाँ रखे तो एक पड़ोसन ने कहा कि मेरा तो तीसरी मंजिल पर वो रखा हुआ है टीन का बक्सा मैंने उसमें रख दिए जाके ले जाके जब सर्दियां आएंगी तो मैं निकाल लूँगी धूप दे के इस्तेमाल करूँगी अच्छा बात तो ये हो रही थी और उसके बाद फिर बात कहाँ आ गई कि जिन्होंने कहा था ना कि तीसरी मंजिल पे रख दिए हैं उनसे एक पड़ोसन ने पूछा सुनो तुम्हारे मियाँ ने मुंह दिखाई में क्या दिया था ये एक ऐसा गैरमतव था सवाल था कि कुछ समझ में नहीं आया कि क्या जवाब देंगी ये तो दूसरी पड़ोसन बोली जिनको के हसद था वो कहने लगी कि इसके मियाँ ने मुंह दिखाई में इसे टीन का बक्सा दिया था वो कह चुकी थी ना कि टीन के बक्से में रख दिए थे मैंने जड़ावल वो वो टीन का तो नहीं होता था वो तो जस्त का होता था और काफ़ी वैसा होता था हैवी हर घर में होता है कराची में अब जिन्होंने कहा था कि इसके मियाँ ने इसको टीन का बक्सा दिया मुँह दिखाई में वो तो भड़क गई शदीद तरीके से उन्होंने कहा कि मेरे मियाँ ने मुझे मुँह दिखाई में चार बेटे दिए और चार मंजिला घर दिया और वो इतनी खफा हुई इस बात पे कि फिर उन्होंने उस पड़ोसन से जिन्होंने कहा था कि टीन का बक्सा दिया बातचीत बंद कर दी लेकिन देखिए हसद का वो था ना क्योंकि माशाल्लाह उनके चार बेटे थे चार मंजिला घर था अरे भाई था तो उनका था ना वो किसी को अपने घर में रख तो नहीं रही थी मगर क्या किया जाए हसद का आलम अच्छा ये तो हुआ अब मैं आपको बता रही हूँ ऐसे घरों में जहाँ लोग मुश्तरका कुंदों में रहते हों और उनके दरमियान ना इतफाक़ी हो जाती हो उस घर के बुज़ुर्ग ख़ातन का फ़र्ज़ है कि वो अपने घर में पकने वाले खाने के ऊपर यानी खाना पक रहा हो या पक चुका हो या भी शुरुआत हो रही हो, वो तमाम खाने पर बसमिल्ल रन रहीम पढ़ कर या हलीमों या हकीमों या वूदूदो दम कर दें इस अमल से घर के अंदर एतमाद की फ़िज़ा बहाल हो जाएगी और आपस में मोहब्बत बढ़ेगी ये अमल मुसलसल करने से घर के अफ़राद आपस में यगानगत से रहने लगते हैं यानी यह अमल मुसलसल करना होगा ये नहीं कि आज अभी कर लिया कल छोड़ दिया फिर परसों कर लिया फिर नर्सों छोड़ दिया अच्छे और पुरसकून घरों में ना इत्तफाक़ी डालना और शोहर बीवी के दरमियान जुदाई डालना यह सब शैतान के हरबे होते हैं और हमें चाहिए कि हम अल्लाह ताला के कलाम की बरकत से अपने घरों को पुरसकून रखें इसके लिए सुर फलक है जिन घरों में बीमारियां, बीमारियों ने डेरे डाले हुए हों बीमारियां हसद की वजह से आती हैं तो ऐसा कीजिए कि एक एक पाव लोबान कौड़िया लोबान एक पाओ काला दाना लेकर उन्हें मिक्स करके रख लीजिए उसमें एक जार में और कलम और कागज़ रख लीजिए पास और उस पर सौ दफ़ा सूर्य फलक पढ़िए वज़ू करके अब देखिए सौ दफ़ा एकदम तो नहीं पढ़ा पढ़ सकेंगी इसलिए जितना पढ़े वो कागज़ पे लिख लीजिए और जार के अंदर दम कर दीजिए इस तरह जब सौ हो जाए उस उसी दिन से शाम से आप असर असर और मगरिब के दरमियान कोयले जलाइए खूब अच्छे दहका के और घर के कोने कोने में इसकी धुनी दीजिए ये जो आपने लुबान और काला दाना तैयार किया है आप यकीन कीजिए घर के अंदर खुशियाँ उतरने लगती हैं इस अमल से उसके अलावा ये तो भूलिए नहीं कि घर में बच्चों के दरमियान पढ़ पढ़ के दम कर देना है जैसे सुबह दस मरतबा अलबर्रो पढ़ते हैं तो बच्चे काबू में रहते हैं और जो नमाज के शौकीन नहीं होते हैं उनके ऊपर सात मरतबा उनके सीने पर दम कर दीजिए तस्वुर करके तो वह नमाज़ पढ़ने लगेंगे कला में खुदा बहुत प्यारी चीज़ है बहुत प्यारी चीज़ है या शोहर खफा हो गए हैं किसी बात पर तो उनको या वूदों पढ़ कर खाने पर दम करके दे दीजिए वैसा ही दम कर दीजिए पानी पे दम कर दीजिए शरबत पे दम कर दीजिए इस अमल से ये अल्लाह ताला को याद करने के उससे ये खास अमल से आप देखिएगा कि घर में प्यार मोहब्बत की फ़िज़ा ऐसी बहाल होगी कि आपको ख़ुद यकीन नहीं आएगा कि इतना प्यार इतनी मोहब्बत अल्लाह ताला ने कैसे उससे डाल दी हम सब के दरमिया घर वालों के जिन घरों में बहुएँ हैं और वो सासों से एक बहू है या दो है या ज़्यादा हैं और वो सासों के साथ नामनासिब रवैया रखती हैं तो सास को चाहिए कि वो अपनी बहुओं के लिए नमाज के बाद एक तस्वीर या रहीमों की पढ़ के अपने ऊपर दम कर लें उनके ऊपर दम कर लें तो बहू